हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक हमारे नए वीडियो में। तो कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं अपने व्हाट्सअप के वॉइस मैसेज की। जैसे कि हमें कोई व्हाट्सअप वॉइस मैसेज करता है तो उसकी आवाज़ नहीं आ रही, तो उसे कैसे ठीक करेंगे। जैसे कि हम अपना व्हाट्सअप से वॉइस मैसेज भेजना चाहते हैं तो वो भी हमारे फ़ोन से नहीं जा रहा है, तो उसे कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि वॉइस मैसेज कैसे ठीक करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। इसके बाद आपको अपना व्हाट्सअप अपडेट करना है। जैसे कि मैंने अपना व्हाट्सअप अपडेट कर रखा है। इसके बाद आपको एक सेटिंग में जाना है। जैसे कि आपको अपनी सेटिंग में जाना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है। आपको यहाँ पे एक ऐप्स का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे व्हाट्सअप देखना है अपनी। जैसे मेरी व्हाट्सअप नीचे है, यहाँ पे थोड़ा और नीचे आना है। जैसे मेरा व्हाट्सअप थोड़ा नीचे है, जैसे मेरा व्हाट्सअप यहाँ आ गया तो आपको व्हाट्सअप पे अपनी व्हाट्सअप पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक परमिशन का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे माइक्रोफोन का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद देखेंगे हमारा डोंट अलाउ पर क्लिक है, तो आपको ऊपर वाले पे अलाउ ओनली यूजिंग ऐप पर क्लिक करना है। इसके बाद हमें बैक आना है। जैसे कि हम इन सबको हमें चेक कर लेना अलाउ पे क्लिक है या नहीं। आपको सब पे अलाउ पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको अपने व्हाट्सअप में लेके चलता हूँ। जैसे कि हमारा व्हाट्सअप वॉइस मैसेज चालू हो जाएंगे। जैसे हम देखेंगे यहाँ से हमारा वॉइस मैसेज आवाज़ भी आने लगी और यहाँ से हम व्हाट्सअप मैसेज भी भेज सकते हैं, वॉइस मैसेज भेज सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।